एक औरत कोमा में चली गई। पति मुर्दा समझ के जलाने ले गया। तभी रास्ते में अर्थी खंभे से टकरा गई और औरत को होश आ गया। फिर उसे वापस घर ले आया गया। फिर 1 साल बाद औरत सच में मर गई। सब लोग राम नाम सत्य बोलते जा रहे थे, लेकिन पति ने जो बोला सुनने से पहले आपको 3 दिन के अंदर कोई बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। अगर आपने अगले 3 सेकंड में लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया तो 3, 2, 1, go! पति की जुबान पर एक ही बात थी, खंभा बचा के, खंभा बचा के, खंभा बचा के।